Research on the basics of financial literacy and the use of digital tools that are relevant in the current scenario. The session focuses to create awareness about basic financial planning, how to avoid falling prey to phishing and cyber frauds, etc. This will help educators stay updated to plan their future in a better way, and also disseminate their learning and attracting experiences with the students so that they deal with the finances vigilantly. This initiative is a part of activities related to investor education and awareness initiative in terms of SEBI, Mutual Funds, Regulation 1996. Today we will get detailed information about it. So without any delay, I would like to invite our secretary sir to say a few words about today's session. Sir, please come on the digital tools. And many teachers will be thinking, what is the use for teachers for this particular topic? Child secondary, classroom management, and many more other topics we have learned in the session last 3 years. But why this topic is and what is the use? As you know that now we all are in global standing. Hum log jo hai ek mahan visaltam ki aur hum log ka lifestyle ho gaya, we are planning and also way of thinking. So what is the need first of this topic is for teachers? Why the teacher will learn about mutual fund, SIP, stock marketing, budgeting,
and mortgage, financial management at home. Why? And what are the topics? So these topics are now in the very important. Please take a place, Palasan. Pass. Without delay, take a place. Stand in the line. Stand in the line. Palasan, stand in the line. Stand in the line. Sakti sir, stand in the line. Then, what is the need of again for teachers in financial literacy? After demonetization, the biggest challenge in this country is about the financial freedom. So I hope that after getting ready on these particular topics, your knowledge on financial freedom and management, and also financial security, the marketing and cryptocurrency. There are many more budgeting at home, many more ways you will be able to explain the children, and children will explain to the parents. And at the end, he has expertise in the stock marketing also. Hope that he will definitely be able to deliver and make you understand about all these topics which I discussed here today. Without delay, we would like to hand over to him. Sir, please come and take your time. Thank you so much for accepting. Thank you. Thank you, sir. Hello, सर. ये बताइए कितने लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं? कोई करता है? ओके, बस एक दो. और स्टॉक मार्केट में? ओह माय गॉड, बहुत कम है. और सिप में कौन कौन करता है इन्वेस्टमेंट सिप के थ्रू? बहुत कम है. हेलो, बस ब्लॉग कर रहे हैं. चलिए मैं आपको बताऊंगा कि क्या फायदे हैं, क्यों आपको करना चाहिए और क्या मेथड है करने का, आपके पास क्या क्या इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज है करने के लिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए और क्यों करना चाहिए. हेलो, आप लोग ये बताइए कि एफडी किसके लिए पास है? सब कर रहा हूँ मैं, एफडी एफडी करते हैं ना? रिस्पॉन्स दीजिए सर. चलिए मैं आपको लैपटॉप में कुछ बताता हूँ. बेसिक्स ऑफ फाइनेंशियल और रिटायरमेंट प्लानिंग हम कैसे करेंगे इस बारे में लेके, आपके पास क्या क्या इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज हैं, कहाँ आप बेटर रिटर्न कमा सकते हैं, इनको आपके लिए एफडी बेहतर है या स्टॉक मार्केट बेहतर है, म्यूचुअल फंड बेहतर है? हेलो, इक्विटी फंड, डेट फंड. इस ग्राफ में ये दिखाया गया है कि जैसे जैसे आपकी एज के हिसाब से आपकी रिक्वायरमेंट बढ़ती जाती है, अफ्टर 25 ईयर के बाद आप जनरली एक कॉमन मैन 25 साल के बाद एवरेज ऑफ 25 के बाद वो सारे जॉब करना शुरू कर सकता है. उसके बाद आपकी रिक्वायरमेंट धीरे धीरे बढ़ती जाती है. जो अर्निंग प्राइस जनरली होता है वो 25 से 60 के बीच में जनरली हम लोग कंसिडर करते हैं. इसी बीच में उनके सारे रिक्वायरमेंट आती हैं, चाहे वो चाइल्ड मैरिज का हो, ठीक है, आपको कार लोन, होम लोन, हर तरह की रिक्वायरमेंट बढ़ती जाती है. बट समस्या तो आती है कि पोस्ट रिटायरमेंट क्या होगा, जब तक है तब तक तो ठीक है. पोस्ट रिटायरमेंट
पोस्ट रिटायरमेंट हम लोग जैसे क्वालिटी लाइफ से हम लोग हेल्थी लाइफ जी सकते हैं क्वालिटी लाइफ रिटायरमेंट के बाद, इसके लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए। इस स्लाइड में दिखाया गया है कि हमारे जो लाइफ स्टेज प्लानिंग होते हैं वो किस प्रकार से होता है। इस चारों में आपको एक चीज कॉमन लग रहा होगा, पता है क्या कॉमन है? कंटिजेंसी। तो कंटिजेंसी कभी भी आ जाते हैं, ये कह के नहीं आते हैं, बुरे वक्त बस आ जाते हैं। तो चाहे वो हर जगह ये कंटिजेंसी फंड की जरूरत पड़ती है, हर टाइम पड़ती है। तो ये दिखाया गया कि जब हम लोग अर्ली कैरियर में आते हैं तो मुझे आज क्यों सोचना चाहिए कि मैं रिटायर होऊंगा बाद के बाद, उसके बाद हमारा क्या होगा? उसकी तैयारी अभी से करना चाहिए। जरूरत के हिसाब से आपके एक्सपेंसेस बढ़ते जाएंगे, जो आपके रिश्तेदार हैं वो एक साल बाद पाँच साल बाद वो बढ़ते जाएंगे, आपके पास पढ़ाई भी उस हिसाब से नहीं बढ़ेगी, एक्सपेंसेस बढ़ते जाएंगे। इसमें ये बताया गया है कि आप रिटायरमेंट के लिए प्लान कीजिए, आप फ्यूचर के लिए सेविंग तक आप शुरू कीजिए अभी से। आगे हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि किस हिसाब से आप फ्यूचर को वो सिक्योर कर सकते हैं, फ्यूचर के लिए क्या क्या ऑप्शन है। इसमें से ये बताया गया कि सेविंग बैंक अकाउंट बैंकिंग जो चैनल होते हैं, बैंकिंग में कितने तरह के हम लोग अमाउंट डिपॉजिट कर सकते हैं, अमाउंट रख सकते हैं। एक होता है सेविंग बैंक अकाउंट जिसमें हम लोग डे टू डे रहेंगे एक्सपेंसेस को सेविंग बैंक अकाउंट में रखते हैं। एक होता है रेगुलर डिपॉजिट, उसमें हम लोग जनरली एक टाइम इंटरवल में हम लोग अमाउंट जमा करके रहते हैं। अपोजिट ऑफ फिक्स डिपॉजिट जिसमें एक लमसम अमाउंट जमा करते हैं, रेगुलर डिपॉजिट में टाइम टू टाइम हम लोग मंथली जमा करते रहते हैं, ताकि इसमें स्लाइटली मो फिक्स डिपॉजिट इन कॉम्पिटिशन से उसका मुझे इंटरेस्ट मिलता है, बस ये बेहतर ऑप्शन हो सकता है अगर आप रेगुलर डिपॉजिट करते हैं। आपको पता है जितने भी आप एफडी करते हैं वो अगर बैंक कलेक्ट हो गया तो आपका क्या एफडी सिक्योर है आपके पैसे? अगर अगर कोई बैंक कलेक्ट हो गया तो क्या क्या होगा आपका एफडी का? आपके सारे पैसे डूब जाएंगे, क्या होगा? एक मिनट, आपको 5 लाख रुपया तक की सिक्योरिटी, ठीक है? और ये जो 5 लाख रुपये तक सिक्योरिटी होता है ये पैन कार्ड बेसिस पे होता है। जैसे आप किसी बैंक में एफडी करते हैं, अगर वो बैंक में कुछ समस्या है, जैसे जनरली इंडिया में बैंकिंग चैनल बहुत स्ट्रांग है, आज तक कोई बैंक करप्ट नहीं हुआ है। अभी हाल फिलहाल में आपने अमेरिका में सुना होगा कि सिलिकॉन वैली बैंक कलेप्स हो गया था, पर सिल्वर गेट बैंक कलेप्स हो गया था, ऐसे इंडिया में आज तक कभी बड़े बैंक कलेप्स नहीं हुए हैं। और दो चार कोऑपरेटिव बैंक अभी हाल के दिनों में हुआ था, वो भी किसी भी बैंक में जमा करने जाएंगे आपके एफडी के 5 लाख रुपए तक की सिक्योरिटी। इसके क्या होता है कि किसी आप जो एफडी करना है तो आप 2-3 बैंकों में जमा करें, ठीक है? जैसे आपको 20 लाख करना है तो 4 बैंक में जमा करें। इधर केस का अगर कुछ हुआ किसी एक बैंक में हुआ तो आप रेजेंटिंग एफडी आपका सिक्योर करेगा। ऐसा नहीं है कि आप 25 लाख रुपया जमा किए तो आपका एफडी सिक्योर है, अगर बैंक में कुछ गड़बड़ हो गया तो आपका अमाउंट 5 लाख तक ही सिक्योर है। आप लोग डिजिटल पेमेंट तो करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग मोबाइल बैंकिंग, अब वो पता है एनईएफटी इसके जो मेथड होता है एनईएफटी एंड आरटीजीएस। एनईएफटी में बेसिकली इंस्टेंट दोनों ही सब इलेक्ट्रॉनिक मोड पैसे भेजने के होते हैं। एनईएफटी में 2 घंटे के अंदर पैसे मिल जाते हैं कोई भी अमाउंट ऑर्डर करें। आरटीजीएस में बड़े बड़े अमाउंट रहते हैं और वो इंस्टेंट क्रेडिट हो जाता है, इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाता है। वैसे ही आईएमपीएस होता है इलेक्ट्रॉनिक इमीडिएट पेमेंट सर्विस, ये टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर ही है। आजकल ज़्यादा अंतर नहीं रह गया है, मोबाइल बैंकिंग आप लोग यूज़ करते हैं,
फिर मोबाइल वॉलेट आप लोग यूज करते होंगे, पेटीएम में बैलेंस लेते हैं, लेते भी आपको पेटीएम और फोन पे सब चीज यूज करते हैं, ये सब आप लोग यूज करते हैं वॉलेट। यूपीआई किस तरह के फ्रॉड आ रहे हैं, अभी रिसेंटली फ्रॉड ऐसे आ रहे हैं कि आपको पहले वो पैसे देते हैं 50,000 रुपये, उसके बाद बोलेंगे कि आपकी गलती से चला गया, तो आप जैसे ही उसको सही करेंगे तो वो आपका सारे पैसे काट कर देंगे। इससे सब चलते हैं यहाँ पे जामताड़ा में, हमारे झारखंड में ही ये सब फिक्स है। सी टिकट में कुछ फायदे बताए गए हैं, ये फास्ट फ्री होते हैं, कन्वीनियंट होते हैं, आपका सारा रिकॉर्ड मेंटेन रहता है, लॉग मेंटेन रहता है, ये सब बेसिक बातें हैं। जैकेट कवर सबको पता रहता है, मेरा जो टॉपिक है अब उस पर हम लोग आ रहे हैं कि क्यों आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, स्टॉक मार्केट या म्यूचुअल फंड क्यों करना चाहिए। आप लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में बताया गया कि हेल्थ भी इंश्योर होना चाहिए, ये सबसे बड़ा संजीवनी आरोग्य संजीवनी प्लान सबको देना चाहिए हेल्थ इंश्योरेंस के लिए। आप लोग सब ये चाहते हैं कि आपका अवसर निकाल के कैसा ही होगी, सबका ऐसे क्वालिटी लाइफ, सबको एक माइंड सेट आई टी रिटायरमेंट ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है। तो इसके बारे में लिखा गया, ठीक है। जो पूरे रिटायरमेंट में बताएंगे कि आपका एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी अभी के हिसाब से 70 years पर यूएस प्रोजेक्शन, अभी के हिसाब से एवरेज लाइफ 74-75 years के तरीके बना रहा है, तो आपको फ्यूचर की प्लान करनी चाहिए। आप 60 साल से रिटायर होंगे तो आने वाले उसके 20 साल कैसे प्लान करेंगे, ठीक है। अगर रिटायरमेंट के बाद आपका हेल्थ केयर एक्सपेंसिस बढ़ने वाला है, ठीक है, जो भी तो उसके लिए आपको अभी से सोचना पड़ेगा, ठीक है। इस बाइस में ये दिखाया गया है कि आपका इन्फ्लेशन के चलते जो 1,00,000 रुपया आज वैल्यू है, उसके फ्यूचर में 5 साल बाद, उसके 5 साल बाद वैल्यू 73% ही रह जाएंगे ड्यू टू इन्फ्लेशन, क्योंकि ड्यू टू परचेजिंग पावर मनी डिक्रीज होगा। इस रीजन से आज जो 1,00,000 रुपया का वैल्यू है, आपसे 20 साल बाद मात्र 29,000 रुपया का रह जाएगा। आपके करेंट मंथली एक्सपेंसिस अगर 25,000 रुपया मंथली है, और अगर इन्फ्लेशन 6% के हिसाब से बढ़ता है, तो 5 साल में आपका मंथली एक्सपेंस 33,700 होगा। अपने के लिए घटा लिए किसी हिसाब से बढ़ेगा ड्यू टू इन्फ्लेशन, आपके 40 साल बाद मंथली एक्सपेंसिस 2,07,000 मिल जाएंगे कुछ ऑनली ड्यू टू इन्फ्लेशन, ठीक है। इसमें बेसिक आपने समझाया गया कि आपसे रिटायरमेंट के लिए कैसे आप लोग सेव करेंगे। हम लोग ये सोचते चाहते हैं कि आपको कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि मैक्सिमम रिटर्न हो, ये दोनों पॉइंट आप लोग देख रहे हैं, ठीक है। जो मेन टॉपिक है वो यहाँ से शुरू हो रहा है, ये अभी बैकग्राउंड था। आप इतने दो फ्रेंड हैं पीएम और रिया, ठीक है, दोनों ने एक साथ सैलरी से जॉब शुरू किया, ठीक है। पीएम ने क्या किया कि इसने सिप के थ्रू हर महीने 5,000 रुपीज इसने सिप में जमा करवाए, ठीक है। और रिया ने क्या किया कि उसने बोला कि नहीं मैं अभी नहीं जमा करवाता हूँ, मैं 10 साल बाद जमा करवाऊंगा, बट 10,000 रुपये सब महीने करवा। रिया ने बोला कि मैं 5,000 रुपये करवाऊंगा, रिया ने कहा मैं 10,000 रुपये सब महीने करवाऊंगा, उससे डबल करवाऊंगा। बट दोनों ने रिया ने 20 साल के लिए जमा किया, और रिया ने जो 10 साल बाद शुरू किया अपना सिप, तो उन्होंने 10,000 रुपया पर मंथ शुरू किया। ये सोचा कि पिया ने मुझे पहले से किया था तो मैं उनसे डबल करूँगा। आप देख रहे हैं कि इनका दोनों ने अमाउंट इन्वेस्टेड 12 लाख ही किया हुआ है, पिया ने भी 12 लाख किया हुआ है और रिया ने भी 12 लाख किया हुआ है, बट इनका टोटल इन्वेस्टमेंट मैंने किया था लगभग 49,000 रुपये, 49,000 रुपये 95,000 रुपये,
जबकि रियल सब्मिट भी लाख 23,000 है। इस स्लाइड से ये समझाया गया कि आप जितना पहले सिम शुरू करेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। इसने बात भी शुरू किया भाई अमाउंट इससे दोगुना दिया, बट इसके परसेंटेज रिटर्न इससे रियल से बेहतर हमने किया अपनी कमीशन। इसमें ये समझाया गया है कि आप सिम के थ्रू करते हैं तो अगली स्टेज में आप इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दीजिए। आपके पास ये सारे ऑप्शन हैं इन्वेस्ट करने के लिए, या तो फेडरल बैंक ऑफ शेयर करते या एफडी करते हैं। एनपीएस, एनपीएस का नाम सुना है? इसके बारे में डिस्कस करेंगे क्या आपने? कॉर्पोरेट के बॉन्ड भी खरीद सकते हैं, कंपनी के बॉन्ड, गवर्नमेंट के सेविंग में गवर्नमेंट के बॉन्ड भी करते हैं, या तो रियल इस्टेट भी लगा सकते हैं, या तो फिर शेयर म्यूचुअल फंड और गोल्ड में लगा सकते हैं। सबके अपने फायदे हैं, अपने नुकसान हैं। आगे तो स्लाइड में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसमें क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हैं, क्या रिस्क हैं। तो कभी सेंसेक्स का नाम सुना है? सेंसेक्स निफ्टी क्या होता है? सुने सेंसेक्स निफ्टी का नाम? ये इंडेक्सेस है। इंडेक्सेस को जैसा मार्केट का रिप्रेजेंटेटिव है, ये दोनों एक ही चीज है। सेंसेक्स 30 कंपनी का पोर्टफोलियो और निफ्टी 50 कंपनी का पोर्टफोलियो, इंडिया के टॉप 50 कंपनी का पोर्टफोलियो है। इसको हम लोग बेंचमार्क मानते हैं, पूरा मार्केट का ये मूड बता रहा है, ठीक है। निफ्टी एनएससी का प्रोडक्ट है। इंडिया में दो स्टॉक करते हैं, एनएससी और बीएससी। एनएससी तो कई इंडेक्सेस मेन इंडेक्सेस है, निफ्टी और बीएससी के मेन इंडेक्सेस हैं सेंसेक्स, ठीक है। बीएससी में कितनी कंपनी है? 30 कंपनी है। इंडिया के टॉप 30 कंपनी अलग अलग सेक्टर हैं, आईटी सेक्टर, ऑटो सेक्टर, फार्मा में है। तो पूरा रिप्रेजेंटेटिव है कि आप किसी फिगर को देखते हैं, जैसे आज निफ्टी इतना है, तो वो अगर निफ्टी पॉजिटिव है तो ये सेंटीमेंट बताता है कि पूरा मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव है। उसमें से 50 कंपनी से हो सकता है कुछ 10 कंपनी निगेटिव भी रहे हैं, बट ये ओवरऑल सेंटीमेंट बताता है कि आज मार्केट का सेंटीमेंट निगेटिव है। उसी तरह दोनों एक ही चीज़ है, बस जो दोनों अलग अलग स्टॉक में बनते हैं। आप समझ लीजिए कि दोनों मार्केट का रिप्रेजेंटेटिव है। आप देख रहे हैं कि 10 साल में ऑन एन एवरेज सेंसेक्स ने 16% का रिटर्न दिया हुआ, ठीक है। और इनको गोल्ड में 6% का रिटर्न मिला है, और बेयर कैपिटल पिछले 10 साल में ऑन एन एवरेज तकरीबन 7% का आपको रिटर्न दिया था। इसी तरह अगर आप 1 लाख रुपया जमा कर किए होंगे गोल्ड में, तो आज उसके 10 साल बाद उसका वैल्यू 1,01,39,000 होंगे, और अगर सेंसेक्स में करेंगे तो 1,41,000 होंगे, और बैंक अपडेट करेंगे तो 1,95,000। तो ये स्लाइड में ये बताने का प्रयास किया है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम सेंसेक्स हमेशा बेटर परफॉर्म किया है स्टॉक मार्केट बोल दो इन कंपेरिजन टू गोल्ड एंड एफडी। एफडी में क्या होता है कि एफडी में हमने जो 6% 7% कमाया है आपको रिटर्न मिल रहा है, बट इन्फ्लेशन उससे कैसे ऐसा बढ़ रहा है, अगर 6% आ रहा है तो वो इन्फ्लेशन को रिपीट नहीं कर पा रहा है। अगर आपको 6% एफडी में दे रहा है और इन्फ्लेशन गवर्नमेंट के हिसाब से 4% से बढ़ रहा है, तो रिटर्न कुछ नहीं कमा रहे, दबा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि बच्चे की पावर के लिए पैसे का रेट और इन्फ्लेशन कहीं ज़्यादा रेट से बढ़ रहा है तो गवर्नमेंट कर रहा है। ये सेंसेक्स इस बार 1995 से 2021 का डाटा इसमें दिया गया है कि सेंसेक्स 1995 में जो भी सेंसेक्स का वैल्यू 3,000 के आसपास था, ये 2021 में 58,000 के आसपास पहुंच गया था, ठीक है। ये बताने का प्रयास किया कि आप 1,00,000 अगर लगाते सेंसेक्स में तो ये 1,00,000 अगर लगाते तो ये सारे वैल्यू होते हैं। इस लाइट के बारे में आगे हम बताएंगे कि सर क्या करेंगे, ठीक है। हम लोग सीए दिया था, हम लोग इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। यहाँ पे मेन टॉपिक पर इंटरेस्टिंग होगा, कि आप किसी को भी बेंचमार्क देख सकते हैं। इस स्लाइड में जैसे निफ्टी को बेंचमार्क लिया गया है, निफ्टी के बारे में ये बताया गया कि 1997 तो निफ्टी
1000 के आसपास था, जो कि 2020 को 11662 हो गया। आपको वो इसमें पता है कि जो ये करेक्शन हुआ मार्केट का नीचे पड़ता है, तो वो एक सर्टेन पॉइंट के जाने के बाद उसमें करेक्शन होता है। बट इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट करेक्शन में इसके रिटर्न का हमेशा पॉजिटिव है। स्क्रीन में अपना पढ़ना है मान किसी बैठक का बोर्ड के लिखने बनाओ जितने नंबर ऑफ शेयर थे उसको उस दिन के मार्केट प्राइस से गुणा कर दिया।
तो आज उस 1000 का वैल्यू हो गया 23000, लेकिन ड्यूटी में हमेशा 50 कंपनियां ही रहती है। इसे कंपनी आती है जाती है, पर मार्केट का नेचर है कि उसमें ऐसे कैसा रूल है कि इसमें 50 कंपनियां रहती हैं, जो कंपनी अंडर परफॉर्म करता है वो वहां से एग्जिट हो जाते हैं और जो अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, मतलब कहने का मतलब ये है कि ये हमेशा इसमें 50 कंपनियां रहती हैं। क्योंकि तो इसके लिए हम लोग ओवरऑल निफ्टी या सेंसेक्स को देखते हैं कि निफ्टी कितना यहाँ से प्लस हुआ, आज जैसे 23000 है तो कल अगर इससे बढ़ना तो मान लेंगे कि ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव है, अगर यहाँ से गिरा तो हम लोग मान लेंगे ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट नेगेटिव है। अभी मार्केट ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। आप ये समझ गए निफ्टी और सेंसेक्स क्या है? ठीक है, आपको समझना पड़ेगा कि शेयर मार्केट में स्टॉक लिस्ट क्यों होते हैं, कोई शेयर लिस्ट क्यों होते हैं, लिस्टिंग करना किसको करते हैं, किसको करते हैं। पहले क्या होता है कि दो लोगों ने मिलकर कंपनी बना ली, दो लोगों ने कंपनी बना ली, दो लोगों ने मिलकर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाई, ठीक है, इन लोगों ने पहले 5 लाख रुपया लगाया, जितने भी 5 लाख लगाए ये उस समय के इन्होंने पैसे लगाए जब कंपनी रिसर्च कर रही थी, स्ट्रगल खेल रही थी, इनको अपना ऑपरेशन बढ़ाना था। पहले ये छोटे स्टेट से बिजनेस कर रहे थे, अब ये एक राज्य से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गए, ठीक है, तो इनके पैसे की जरूरत पड़ी। ये पैसे लेने के लिए या तो बैंक से लोन ले सकते हैं या तो पब्लिक से पैसा ले सकते हैं, ठीक है, या तो पब्लिक से पैसा ले सकते हैं, पब्लिक से फंड रेज कर सकते हैं। बैंक से अगर लोन लेने जाते हैं तो उनको कॉस्टिंग पड़ता है, इंटरेस्ट का कॉस्ट पड़ता है, तो ये लोग आईपीओ ही करते हैं, ठीक है, मतलब ये कंपनी होती है कि मुझे फंड चाहिए तो मैं डेट भी दे सकता हूँ, पब्लिक ऑफर करूँगा, आईपीओ शब्द होते हैं। ये कंपनी पहली बार पब्लिक से पैसा लेती है, या तो ये कंपनी दोनों में सेम प्रोसीजर होता है, एनएससी में लिस्ट कराते हैं या बीएसई में लिस्ट कराते हैं। इस कराने का मतलब यह होगा कि आम पब्लिक उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, उस ट्रेडर को उस कंपनी में डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको एक लिस्ट दिखा रहा हूँ, नेक्स्ट स्लाइड,
Please note down this report. 2024-00412. So please write down the application number. Application number. Application number you don't know. Yes. Thank you.
मिसयूज कर सकता है, तो लॉन्ग टर्म बनाने के लिए तब वो 20%
आपके लिए किसी भी म्यूचुअल फंड को अगर आप सर्च करना है तो आपके लिए वेबसाइट आप लोग लिख सकते हैं नाम screener.in, ठीक है, ये मेरे वेबसाइट को सब screener.in खुला हुआ है, आपके लिए सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन दो तीन वेबसाइट रहेंगे, यहाँ से आप किसी भी कंपनी के बारे में सर्च कर सकते हैं, मैं सब का बताऊंगा क्या है, इस कंपनी को कैसे सर्च करते हैं और मनी कंट्रोल मार्केट कैप, ये लगा है मार्केट कैपिटलाइजेशन, मतलब मार्केट कैपिटलाइजेशन का मतलब ये हुआ
फॉरेन के होते हैं, इनको मैनेज करने के लिए
तो होता है कि आप एफआईआई के डायरेक्टली इस लिंक के पैसे आप एफआईआई के थ्रू ही पैसे के स्टॉक मार्केट में लगाते हैं। इसके 25% शेयर में हमारे एफआईआई के पास है। डीआईआई का मतलब होता है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। जितने म्यूचुअल फंड होते हैं सारे डीआईआई में होते हैं। इंडिया में जितने म्यूचुअल फंड हैं सारे डीआईआई के होते हैं। तो रिलायंस में आज के डेट में बात करें तो इसके साथ चेक करेंगे यहाँ से सेल्स तो क्या पिछले दस तक
पिछले 10 साल में 20% से बढ़ा है, तो फिर मैंने 20% से बढ़ा, और पिछले 10 साल में इसका ऑनलाइन 18% से बढ़ा। वाई ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमेशा स्टॉक प्राइस जो होता है वो रिमार्क देता है, अगर कोई कंपनी प्रॉफिट में है तो हमेशा रिमार्क देता है। इसी तरह मैं आपको जो देखा था हाल की कंपनी लिस्टेड में थे पेटीएम, पेटीएम का नाम 197 कॉर्पोरेशन है, ऑफिशियल से ब्रांड नाम पेटीएम। पेटीएम में आप देखेंगे कि ये कंपनी जब से आई है, जब से इन्हें बिजनेस शुरू किया है, तब से लॉस में ही है कंपनी, अभी प्रॉफिट में नहीं है। ये आपसे तकरीबन 1000-1700 करोड़ प्रॉफिट नुकसान ये कंपनी डिक्लेयर कर रहा है। ऐसे कंपनी से बच के रहना है, नुकसान होने का नहीं है। अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप कुछ करते हैं, कुछ रिसर्च करते रहते हैं, तो डिसिप्लिन बनाने का ये है कि आपको नुकसान वाले बिजनेस से बच के रहना है। यहाँ पे देखते हैं स्टॉक नहीं मिली, पिछले 10 साल का रिकॉर्ड नहीं मिली, और पिछले 1 साल का स्टॉक प्राइस का सीएजीआर देखिए -42%, मतलब जब से ये कंपनी लिस्ट हुआ है अभी 2 साल पहले ये मुझे लिस्ट हुआ तब से एक हफ्ते नुकसान ही नुकसान है, तब एक इन्वेस्टर को इसमें नुकसान ही नुकसान हुआ है। रीजन इसके फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग नहीं, आई थिंक इसके फाइनेंशियल ये लॉस में ही नहीं कंपनी है। हमेशा आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नेट प्रॉफिट में जाते हैं, नेट प्रॉफिट जिसके पॉजिटिव हो ऐसे कंपनी में आपको इन्वेस्ट कर रहा हूँ। दूसरे आपका वेबसाइट रहेगा manufacturer.com, मैनी कंट्रोल के लिए सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, किसी भी इंफॉर्मेशन के बारे में, किसी भी स्टॉक के बारे में। जहाँ भी आपको सेल इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जैसे मैं एचडीएफसी बैंक का देख रहा हूँ, अभी एचडीएफसी बैंक का टाइम किसी तरह की इन्फॉर्मेशन आपको किसी भी चीज़ की जरूरत है तो आप या तो एक्सपीरियंस से देख सकते हैं, या तो मुझे कंट्रोल से ले सकते हैं। यहाँ पे सारा किसी के भी नाम याद करवाएंगे, आपको पूरा डिटेल उसके मिल जाएंगे। अगर आप खुद से रिसर्च करना चाहते हैं कि ये सब सारे कुछ आपके काम कर रहे हैं, इसमें सारे आपके इंसाइट भी आ जाएंगे जो लेटेस्ट न्यूज है, इसमें एचडीएफसी बैंक से रिलेटेड सारे न्यूज आ रहे हैं। म्यूचुअल फंड भी देखें, कुछ भी जैसे मैं किसी म्यूचुअल फंड के बारे में बताता हूँ, एक मिनट वेबसाइट।
मुझे डीएस करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट करना चाहते हैं, ठीक है, इसकी वेबसाइट पर आपके हम आपको कॉन्टैक्ट करेंगे। ये क्या करते हैं, इसके सारे डिटेल्स के नाम इसे क्या होगा कि आपका कॉस्ट एवरेज हो जाता है।
इसलिए यूपी एवरेज कॉस्ट यूपी एवरेज कॉस्ट इसके रीजन से क्या होता है कि आपका रिटर्न एवरेज हो जाएगा। ठीक है, इसमें ये बनाया गया है कि अगर आप हर महीने के थ्रू 10,000 रुपये हर महीने जमा कर रहे हैं 25 साल तक, ठीक है, तो आपके पास जो हर महीने आपको 10,000 जमा करना है, इसलिए आपको इनकम प्रोडक्ट चाहिए है, अगर आप सबको 10% से हर हर साल बढ़ा देते हैं तो आपको इस प्राइस में इस समय तक कैश दिया गया है
कि अगर आप करप्शन में नहीं भी ले पाए, अगर हमारे को अनुभव किसी प्राइस पर लेते हैं आपको ओवर कॉन्फिडेंट हो जाए, अगर नुकसान नहीं देगा तो मेरा नहीं होगा प्रॉफिट नहीं देगा। इस टाइम में ये बताने का प्रयास किया गया कि तीन साल में आपका इन्वेस्टमेंट अगर 1 लाख रुपया इन्वेस्टमेंट किया जाए तो 3 साल में 1 लाख 1 लाख 7 हज़ार बनेंगे, ये 5 साल में 2 लाख 20 हज़ार बनेंगे और 10 साल में अगर प्रेजेंट मानते हैं ट्रांजेक्शन तो 10 साल 1 लाख 17 हज़ार हो जाएगा। आपको
यहाँ पे मुझे फ्यूचर को मिला, हम ये समझना चाह रहे हैं कि ये 10 लाख रुपया है, 5 लाख रुपया और 22 लाख रुपया अटेंडिंग ऑफ हो गया, बट वो कितने साल से हुआ यहाँ पे देखते हैं, हम इस प्रोग्राम में शुरू कर रहे हैं तो 22 लाख रुपया मेरा हो गया, मैंने लगाया था 10 लाख रुपये, मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट था मुझे नहीं पता यहाँ पे तो हमेशा इस मामले में फिट करने के आपको पता चल जाएगा कि आपने किस, अगर कोई आपको बताता है कि आपको 5 लाख रुपया लगाए कितने दिन में आपके रिटर्न जमा कर देंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि किस रेट से वो पैसा दे रहा है, रिटर्न मुझे मिल रहा है उसका, उसका इसके करने के फायदे क्या है, आप सी ए जी आर को एफ डी से कॉम्पेटन कर सकते हैं, एफ डी में कितना मिल रहा है, अगर आपको 8% अगर आपका रिटर्न 6% 8% से कम दे रहा है, अगर कोई इंश्योरेंस वाले आपको बोल रहे हैं आपको
मतलब ऑफिस एवरेज 10 परसेंट ऑफ प्राइस इतना बढ़ गया है. द सबमिटो फेस ऑफ ऐसा होगा कि स्टॉक प्राइस नेगेटिव भी हो गया है, नेगेटिव भी कर दिया है, नेगेटिव हो गया. बट ओवरऑल आपको 10 परसेंट रिटर्न देखेंगे कि तो आपको पॉजिटिव रिटर्न मिला. वो डिपेंड करता है स्टॉक को स्टॉक करके 20 परसेंट के अंदर 10 परसेंट में हर क्वालिटी स्टॉक में आपको मिल जाएगा. मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ अपने बताएंगे. आपने कोई स्टॉक खरीदा हो जाए पता नहीं किसी भी चीज़ से रिलायंस की बात कर रहे हैं. रिलायंस को आपने 2015 में खरीदा 900 रुपये में और उसका स्टॉक प्राइस का गेन किया है वैसा. आपने किसी पर्टिकुलर डे में खरीदा 2015 में जैसे लास्ट में इस मार्च 31 मार्च 2015 हर साल आपको 31 मार्च को आपने ये देखा कि इसके स्टॉक प्राइस को नोटिस किया. मैं आपको CAGR का सिंपल मतलब समझा रहा हूँ. हर जगह आपको CAGR दिखाना सिखाया गया. आपने खरीदा मौसम है पर उसका बेटे के साथ 2015 में 900 था वो 1300 फिर गया. ठीक है 1300 फिर गया फिर वो 1000 आ गया फिर वो 1200 हो गया. ठीक है फिर वो 1600 हो गया फिर वो 1500 करता है फिर 1000 आ गया. इस टाइप से स्टॉक मार्केट ऐसे ही चलता है, मार्केट ऐसे ही चलता है. बट आपको तो अल्टीमेट रिटर्न आप बोलेंगे कि पहले साल में 900 रुपया था और 2016 में वो 24% से बढ़ गया. ठीक है और दूसरे साल में तो वो 9% से बढ़ गया, तीसरे साल में वो 20% से बढ़ गया, चौथे साल में 33% से बढ़ गया, पांचवा साल में फिर ड्रॉप हो गया 5-6% बढ़ गया और लास्ट साल में वो 33% बढ़ गया. तो ये रेट आपको समझ में नहीं आ रहा है. आप बोलेंगे कि ठीक है ऑन एन एवरेज आपने कितने लगाया, एब्सोल्यूट करके तो बोलेंगे कि 900 रुपया लगाया और 2000 रुपया लगाया. ठीक है फायदे लगा बट किस रेट से कमाया ऑन एन एवरेज, इसको निकालने का सिंपल तरीका होता है. आपने कितने दिनों में कमा था, आपका फ्यूचर कितना 2000 रुपये आपने दिए, 2000 रुपये आपको मिलेगा. आपने लगाया कितना था 900 रुपये. इसको कम प्लस रेट से नंबर ऑफ पीरियड बढ़ा, अगर हमने नंबर ऑफ पीरियड के लिए कितने साल हो गए, 6 साल, 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 7 साल, 6 साल. क्योंकि ये तो 15 में लगा है इसको 1 साल टाइम चाहिए. तो जब आप कैलकुलेट करेंगे इसके एक्सेल में फॉर्मूला होता है, जैसे आप एक्सेल में डालेंगे फिजिकल टू रेट करके तो ये अपने आप ऑटोमेटिक बता देगा. आपको ये पता चलेगा कि ऑन एवरेज मेरा रिटर्न मेरा स्टॉक किस हिसाब से 2013 में 6 साल में किस हिसाब से ग्रो किया, ये टाइम पीरियड को भी कंसिडर किया. अगर हम सिंपल एवरेज निकालते हैं तो हम सिंपल बता देंगे कि 900 लगाया 2000 का. ठीक है तो 70% जो बढ़ गया 2000 निकल जाएगा. बट बीच में तो नुकसान भी हो, शेयर मार्केट ऐसे ही चलता है ऊपर बढ़ता है गिरता है. बट ऑन एवरेज लॉन्ग टर्म में आपको आपका सेल दिया इतना पड़ेगा कि आपका किस हिसाब से आपका उसका प्राइस आपका नहीं होना चाहिए. हम इसका आपको सी ए दिया कर रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में आपको सी ए दिया नहीं होता है. विद्यालय और सभी उपस्थित जितने भी प्रतिभागी हैं, हम लोगों ने सब के माध्यम से फाइनेंशियल मैटर्स पे, ये हमारे लाइफ के लिए बहुत जरूरी है कि हम कई बार होता है आदमी कमाता तो बहुत है लेकिन बचा नहीं पाता, और अगर आपकी सेविंग नहीं है तो फिर जब लाइफ के डिफिकल्ट सिचुएशन आते हैं और वो आपके कंट्रोल में नहीं होता है, किसी के भी कंट्रोल में नहीं होता है तो उस सिचुएशन में आपको लगता है कि काश अगर हमने पहले ही फाइनेंशियल प्लानिंग किया होता तो आज ऐसी परिस्थिति नहीं उत्पन्न होती. तो सर ने विस्तार पूर्वक जो फाइनेंशियल प्लानिंग बताया ये एकेडमिक के लिए इम्पोर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ पर्सनल लाइफ के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है. मैं दो तीन चीज को बहुत गौर से सुन रहा था. सबने इन्फ्लेशन के बारे में बताया, जो FD में पैसा रखते हैं हम और शेयर मार्केट में लगाते हैं इसके बारे में भी बताया. FD सुरक्षित जरूर है लेकिन उसमें अगर इन्फ्लेशन को माइनस करेंगे तो बहुत ज्यादा का रिटर्न नहीं होता है, ये भी एक सच्चाई है. शेयर मार्केट में बहुत ज्यादा रिटर्न है लेकिन उसमें नीचे जाने का भी खतरा है, इसीलिए देखेंगे सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क.
थोड़ा सा ही इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पे कुछ हुआ तो तुरंत धराशायी हो जाता है। कल परसों की बात है, ईरान इजराइल की क्या बात हुई देखेंगे, सेंसेक्स करीब करीब 900 पॉइंट नीचे आ गया। तो अगर उसी दिन आपको पैसे की जरूरत है तो फिर क्या करेंगे, आपका पैसा जो अगर आपने 1000 रुपया लगाया है घर के वो 500 रुपया हो गया, तो उसमें स्टेबिलिटी नहीं है। तो जो भी करें तो थोड़ा सोच समझ के करने की जरूरत है कि आपके नीड्स क्या है। साथ ही साथ अभी सोलोमन सर ने बहुत ही अच्छा चीज बताया, वांट और नीड, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लाइफ के लिए। हम अपने नीड को तो सेटिस्फाई कर सकते हैं लेकिन वांट का कोई अंत नहीं है, उसको सेटिस्फाई करना बहुत मुश्किल है। तो हम कोशिश करें कि नीड और वांट के बीच में बैलेंस बना के रखें। सबने इसको भी विस्तार पूर्वक बताया, तो मैं यही बातों के साथ हमारे रिसोर्स पर्सन और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस प्रोग्राम को सक्सेस करने में लगे हुए थे। थैंक यू वेरी मच। So it was very nice that how we need to save from the little what we get for the larger amount. Thank you. कि आप सभी के बीच में मैं हूँ और हमारे टीचर्स थोड़ी देर पहले उसको चले गए और अभी है ये विशेष दिन है, क्योंकि ऐसा मौका बहुत कम आता है जब हम लोग मिलते हैं और उसमें भी सीबीएसई का कोई ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज हो रहा है। तो ये बहुत अच्छा है, पहले ऐसा था कि केंद्रीय विद्यालय अलग कराएगा, डिजिटल मिशन अलग कराएंगे, तो हमने कहा क्यों नहीं कंबाइन करा रहे। तो अच्छा लगेगा कि एक दूसरे से क्या जाएंगे, कभी हम भी आपको बुलाएंगे। उसके बाद एक गुड विषय, जैसा कि अभी एक मैडम ने कहा कि मुझे समझ में नहीं आया, तो समझ में आने वाली बात इतनी आसानी से नहीं है। तीन तरह के लर्नर होते हैं, एक तो बच्चे की तरह होता है, दूसरा थोड़ा ज्ञान वाला होता है और तीसरा बहुत नॉलेजेबल होता है। तो यह विषय ऐसा है जो कि सीए किए हुए व्यक्ति अच्छे से समझ सकते हैं या आपके डायरेक्टर साहब जिन्होंने इसको काफी स्टडी किया है। इस क्षेत्र में बच्चे की तरह या कम नॉलेज वाले ज्ञानी की तरह नहीं कूदना है, नहीं तो खतरा हो सकता है। एक तो